आदत का कोई असूल नहीं है। वो हर उस आवाज को सुनता है जो मुखलिस दिल से निकली हो। चालाकी और धोखे की फिक्र मत करो। अगर कुछ लोग तुम्हें जाल में फंसाने की कोशिश करते हैं और तुम्हें इज़ा पहुंचाते हैं, तो अल्लाह भी उनको जाल में फंसा रहा है। कुआं खोदने वाले कुएं में गिर जाते हैं। कोई बुरा आदमी सजा पाए बगैर नहीं रहता और अच्छाई जजा पाए बगैर नहीं होती। हक पर यकीन रखो और बाकी जो होता है होने दो। ऐ इंसान, हर राज किसी न किसी वक्त ज़हर होकर रहता है, इसलिए बदी का बीज न बो, क्योंकि वो जरूर उगेगा। अपने दिल को तब तक टूटने दो जब तक ये खुल नहीं जाता। अहमक और फितरत और कमीने इंसान से अगर कोई भलाई करो, उसकी शर से बचना चाहिए। कामिल यकीन और हदायत की दौलत अल्लाह ताला के फजल करम से नसीब होती है, और जो हदायत के तलब नहीं होते वो इस नेमत उज़्मा से महरूम रहते हैं। माँ बाप के साथ तुम्हारा सलूक ऐसी कहानी है जो लिखते तुम खुद हो, लेकिन तुम्हारी औलाद तुम्हें पढ़कर सुनाती है। मैंने तमाम दिन इस पर गौर किया, रात को इस पर गुफ्तगू की कि मैं कहां से आया हूं और मेरी तख्लीक का मकसद क्या है। मुझे कोई नुक्ता ना सूझा। मेरी रूह किसी नामालूम मकाम से आई है और मुझे यकीन है कि अंजाम कार ये फिर वहीं लौट जाएगी। ऐ अजीजम, इस जवानी की उम्र को गनीमत समझकर अल्लाह ताला के हजूर में झुक जा और नफ्स से अमारा की दीवार के ठेलों और ईंटों को अखेड़ डाल। इश्क इलाही के सिलसिले में मुलामत की परवाह नहीं करनी चाहिए। इश्क वही काम करता है जो आग की भट्टी करती है, फना के बाद ही बका हासिल होती है। याद रखो, गम में इश्क जाग उदास नहीं, जाने फिजा है। आशिक के लिए गम मुझ पे रहमत होता है। समुंदर मोर के लिए हलाकत, लेकिन बतख के लिए बैसे मुसर्रत होता है। इश्क की पैदा करदा कैफियत इंसान में नई किस्म के जुनून पैदा करती है, जो कि बैसे सदरे रहमत होते हैं। अगर तुम खुदा को देखना चाहते हो तो इसका एक तरीका है कि तुम अपने दिल में झांक के देखो। लेकिन तुम्हारा दिल एक आईना है, अगर ये बद्दी से पाक हो तो उसमें खुदा भी नजर आ सकता है। तुम इस दुनिया में रहते नहीं, बल्कि तुम यहां से गुजर रहे हो। इंसान जिससे सबसे ज्यादा मोहब्बत करता है, अल्लाह इंसान को उसी के हाथों से तोड़ता है। अगर तुम मोहब्बत के पाकीज़ा रास्ते पर चलना चाहते हो, तो पहली शर्त यह है कि तुम्हें आजिज होना पड़ेगा, फूल और खाक की तरह। अपनी रूह की तलाश करो, अपने दिल को सिर्फ उन हड्डियों में न रखो।